बैठ जाओ। यार मम्मा देखो हमारे भगत कितनी तेज बारिश हो रही है। आंधी तूफान के साथ बारिश हो रही है। खूब पानी बरस रहा है ना मम्मा। आज तो पूरे जम के कीचड़ होगा। क्या कह दिया बहुत देखिए दोस्तों, दिखाई तक नहीं दे रहा है कुछ। अब मम्मा जल्दी लो। अरे नहीं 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 मम्मा, आप नहीं ना, जुकाम हो जाएगा आपको। नहीं होगा मम्मा, मारू मारू। क्यों? नहीं रुक जाओ हटो, हम नहीं जा रहे हैं। ज्यादा नानी का शौक है ना। अरे यार इधर पानी आ रहा है। कल कर दो ना।